दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अचानक से दोस्तों हमारे फ़ोन में क्या होता है। हमारे फ़ोन में दोस्तों साउंड की प्रॉब्लम हो जाती है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं, हमारे फ़ोन में ऐसी आवाज़ नहीं आती, यानी कि दोस्तों हमारे फ़ोन में जो साउंड की प्रॉब्लम होती है दोस्तों, वो कई प्रकार की होती है दोस्तों। जैसे कि दोस्तों सबसे पहला प्रॉब्लम दोस्तों हम आपको बताना चाहते हैं, इसके हमारे फ़ोन में दोस्तों अगर कोई भी फ़ोन करता है दोस्तों, तो हमारे फ़ोन की दोस्तों रिंगटोन नहीं बजती है और हमें आवाज़ नहीं आता है। अगर दोस्तों बजती भी है दोस्तों तो बहुत कम आवाज़ आती है और दोस्तों हमें रिंगटोन की सुनाई नहीं देती है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं, अगर हमारे फ़ोन में कोई मैसेज आता है तो मैसेज की रिंगटोन नहीं बजती है दोस्तों। मतलब दोस्तों कुल मिला के 2-3 प्रॉब्लम होती है दोस्तों साउंड की। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, अगर आपके फ़ोन में दोस्तों आवाज़ नहीं आ रही है दोस्तों, अगर आपके कॉल पे आवाज़ नहीं आ रही है, रिंगटोन नहीं बज रहा है, अगर आपके मैसेज की रिंगटोन नहीं बज रही है, तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ दोस्तों कि साउंड की प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करते हैं। दोस्तों सबसे अच्छी बात तो ये है, जैसे कि मान लेते हैं हमारे फ़ोन पे दोस्तों कोई भी बंदा फ़ोन करता है, जब दोस्तों हम कॉल को हैंड फ्री करके बात करते हैं तो दोस्तों मतलब आवाज़ सही आती है, मतलब अच्छा खासा आता है। पर दोस्तों अगर हैंड फ्री से हम नहीं करते दोस्तों, हमारा मेन हेलो माइक होता है, उससे हम बात करते हैं दोस्तों, उसमें आवाज़ नहीं आती है और बिल्कुल ही नहीं आती है, कभी कभार बहुत कम आवाज़ आती है। तो दोस्तों ज़्यादा टाइम न वेस्ट करते हुए चलते अपने फ़ोन की सेटिंग की और फ़ोन की सेटिंग की ओर जाने से पहले दोस्तों अगर हमारे चैनल पर नए तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे वीडियो को लाइक करें। अब देखिए दोस्तों आपको क्या करना है, आपको अपने साउंड की प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। तो आपको क्या करना है, आपको अपने फ़ोन का कर लेना है सेटिंग को ओपन। तो जैसे कि मैंने अपने फ़ोन का सेटिंग यहाँ पर कर लिया ओपन, आपको अपने फ़ोन का सेटिंग यहाँ पर कर लेना है ओपन। फ़ोन के सेटिंग को ओपन करने के बाद में आपको यहाँ पर ढूंढना है दोस्तों, आपको यहाँ पर मिल जाएगा देखने के लिए स्पीकर का एक आइकन यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, साउंड एंड वाइब्रेशन। तो आपको इस पर यहाँ पर कर देना है क्लिक। जैसे ही आप साउंड एंड वाइब्रेशन पर दोस्तों क्लिक कर देंगे तो दोस्तों जैसे कि मैं आपको बताना चाहता हूँ, बहुत से फोन में दोस्तों ये सेटिंग अलग प्रकार की होती है, पर दोस्तों होती ऐसी है। अब दोस्तों आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको यहाँ पर यह चेक करना है, आपको यहाँ पर 3 प्रकार के मतलब वॉल्यूम मिलेंगे देखने के लिए। जैसे कि आपको यहाँ मिलेगा मतलब कॉलर और नोटिफिकेशन का मिल जाएगा, उसके बाद में आपको मिल जाएगा अलार्म वाला, उसके बाद में आपको मिल जाएगा दोस्तों मीडिया एंड मतलब आपका जो म्यूजिक वाला होता है वो मिल जाएगा आपको। आपका ये आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर देखना है किसी प्रकार से, इस प्रकार से तो नहीं है दोस्तों, मतलब पूरा म्यूट तो नहीं हो गया। अगर म्यूट हो दोस्तों तो आपको इस प्रकार से पूरा फुल कर देना है। अब दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ, आपको क्या करना है, आपको दूसरा बार मिल रहा है इस प्रकार से नहीं होना चाहिए, आपको इसको भी पूरा फुल कर देना है। आपको ये तीसरा मिल रहा है दोस्तों, ये भी ऐसा नहीं होना चाहिए, आपको मतलब ये पूरा फुल कर देना है। आपको मतलब यहाँ पर चेक करना इस प्रकार से नहीं होना चाहिए, इस प्रकार से होगा दोस्तों तो आपके फ़ोन में आवाज़ नहीं आने वाली है, आपको इस प्रकार से कर देना है। अब दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ यहाँ पर इंपॉर्टेंट बात दोस्तों ये है, आपको यहाँ पर चेक करना है, जैसे कि आपको यहाँ मिलेगा मतलब वाइब्रेशन फॉर कॉल्स। अगर आपका यहाँ पर वाइब्रेशन पे लगा हुआ होगा दोस्तों, आपके फ़ोन में दोस्तों कोई भी फ़ोन करेगा दोस्तों तो आपको सुनाई नहीं आएगा, आपकी रिंगटोन नहीं बजेगी। आपका ये वाइब्रेशन वाला इस प्रकार से होगा, तो आपको ये मतलब इस प्रकार से कर देना है। इस प्रकार से करने के बाद में आपको यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग बताने वाला हूँ। जैसे दोस्तों आपको यहाँ पर मिल जाएगा देखने की साइलेंट डी। जैसे दोस्तों कई फ़ोनों में दोस्तों ये मतलब और प्रकार का सेटिंग होता है, पर दोस्तों कई फ़ोनों में ये मतलब इसी प्रकार से मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पर साइलेंट डी पे करना है, यहाँ पर क्लिक। इस पर क्लिक करने के बाद में आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर चेक करना है जो रेगुलर दोस्तों है, रेगुलर पे टिक है, ये आपका ये साइलेंट पे है। अगर दोस्तों साइलेंट पे होगा तो दोस्तों आपका फ़ोन पूरा साइलेंट हो जाएगा। अगर आपको दोस्तों डी पे होगा तो दोस्तों आपका फ़ोन मतलब साइलेंट भी हो जाएगा, आपका फ़ोन मतलब कुछ भी नहीं मतलब सुनाई नहीं आएगा दोस्तों, और तो और दोस्तों म्यूजिक का भी कुछ सुनाई नहीं आएगा। तो आपको क्या करना है दोस्तों, आपको रेगुलर पे कर देना है क्लिक। आपको यहाँ पर मतलब मिलेगा रेगुलर ऑल साउंड विल वर्क और नॉर्मली दोस्तों, इस पर आपको करना है क्लिक। अगर आपका दोस्तों यहाँ पर इस प्रकार से हो तो आपको सबसे ऊपर वाले पे कर देना है क्लिक। इतना काम करने के बाद में दोस्तों मैंने आपको बता दिया, आपको ये तीनों वॉल्यूम मतलब छेड़छाड़ करने हैं, आपको यहाँ पर तीनों वॉल्यूम को फुल कर देना है। आपको यहाँ पर ये साइलेंट वाला मिल रहा है, इसको आपको चेक कर देना है। उसके बाद में आपको क्या करना है, आपको अपने फ़ोन के स्क्रीन पर वापस चलाना है। तो जैसे दोस्तों मैं अपने फ़ोन के होम स्क्रीन पर आ गया हूँ। अपने मोबाइल के होम स्क्रीन पर आने के बाद में दोस्तों आपको क्या करना है, जैसे कि आपका जो 2-3 सेटिंग आपने अभी किया था अपने फ़ोन की सेटिंग में दोस्तों, वो सेटिंग दोस्तों आप कर लेंगे तो दोस्तों आपका जो साउंड का प्रॉब्लम दोस्तों वो सॉल्व हो जाएगा। अब दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ आपको क्या करना है, आपको ये शटर मिलता है दोस्तों इसे निकालने के लिए, इस प्रकार से दोस्तों ये नोटिफिकेशन वाला, इसको इस प्रकार से करना है। अब आपको यहाँ पर मिल जाएगा दोस्तों देखने के लिए डी वाला ऑप्शन दोस्तों, जो सेटिंग के अंदर था दोस्तों ये यहाँ पर मिल जाएगा। तो दोस्तों आपको यहाँ पर चेक करना है, ये इस प्रकार से अगर है तो दोस्तों आपका पूरा फ़ोन साइलेंट पे हो जाएगा। आपको इसको मतलब ये चेक करना है दोस्तों, ये मतलब अलाउ नहीं होना चाहिए दोस्तों, ये ऑफ होना चाहिए। तो दोस्तों मैंने आपको बता दिया आपको क्या क्या सेटिंग करना है, आपको बस दोस्तों यही 2-3 सेटिंग करनी है, आपका फ़ोन मतलब सही हो जाएगा दोस्तों, आपके फ़ोन में आवाज़ आने लगेगी। तो दोस्तों आज की कोशिश ये वीडियो थी, अगर वीडियो को पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।